हेलो दोस्तों, अभी हमारे घर के पीछे बगीचा में बंदर आए हैं। अभी दिखा रहे हैं आप लोग को। पहले बंदर गांव में नहीं आते थे। अभी पूरा जंगल और बगीचा कट गया है ना, इसी मारे ये लोग गांव के बगल भी आ जाते हैं। अभी बच्चे लोग खेल रहे हैं, देखिए खेल रहे हैं ये लोग, और बहुत खूबसूरत नज़ारा है। आप लोग भी देखिए, आनंद उठाइए और कमेंट में ज़रूर बताइए वीडियो कैसा लगा है आप लोग को। अभी इधर भी है, बंदर लोग दिखा रहे हैं आपको। तो एक बंदर खेल रहा है अपनी मम्मी के साथ, और दिखाते हैं आप लोग को। इधर देखिए, अब ये लोग जा रहे हैं आगे। बहुत है, ये लाल वाला बंदर है, काला वाला नहीं है। तब से जंगल और बगीचा कट गया, तब से ये लोग गांव के अगल बगल में रहते हैं। इन लोग को खाने के लिए कुछ रह नहीं गया है। जंगल बगीचा सब इंसान काट दे रहे हैं। इन लोगों की भी परेशानी हो रहा है रहने का। इतना छोटे छोटे बच्चे भी साथ में हैं। आज बहुत नज़ारा है, आप लोग भी देखिए, आनंद उठाइए। पूरा वीडियो देखेंगे तो फिर मज़ा आएगा आप लोग को। देखिए, अपने मम्मी के ऊपर चढ़ गया बंदर का बच्चा। देखिए क्या कर रहा है, ये देखिए। हमारे यहाँ जंगल है, जंगल में से आते हैं सब। बहुत खूबसूरत नज़ारा है, आप लोग भी देखिए, आनंद उठाइए। क्या होता है, गांव के बगल में वो लोग आते हैं तो रोटी वोटी खाने को मिल जाता है। अभी ये आम का मौसम भी है। देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है। देखिए और आनंद उठाइए। छोटे छोटे बच्चे हैं ना, बंदर गाय बहुत प्यारा लगते हैं, बहुत खूबसूरत लगता है। देखिए कैसे खेल रहा है। एक्चुअली हमारे यहाँ तो बहुत ही लोग नुकसान कर देते हैं। देखिए पूरा फसल बर्बाद कर देते हैं ये लोग। फिर भी कोई बात नहीं, इन लोगों को फिर आने और खाने का चाहिए ना। गांव का मजा भी अलग है। गांव में ये सब देखने को मिलता है। देखिए कैसे उठा लिया है, और देखिए क्या कर रहा है। देखिए खिला रहा है कैसे। इन लोग को भी फीलिंग होता है। देखिए बच्चा है, बहुत खूबसूरत नज़ारा है। प्लीज़ आप लोग पूरा वीडियो देखिए, फिर मालूम पड़ेगा। वीडियो तो लंबा हो गया, मुश्किल नहीं है, क्या करेंगे। आप लोग पूरा वीडियो देखिए और मज़ा उठाइए, और ज़रूर बताइए कमेंट में ये वीडियो कैसा लगा है आप लोग को। एक चावल रखा हुआ है इधर, एक खा रहा है, दूसरा उधर। क्या है, घर के बगल में बगीचा होते हैं तो इसमें आदमी लोग चावल और ये सब डाल देते हैं बंदर को देख कर खाने के लिए। देखिए प्याज पा गया है, प्याज खा रहा है। देखिए बच्चा कैसे कूद रहा है। देखिए कैसे उठा कर ले जा रहा है, एक गजब पर खिला रहा है। आप लोग जरूर पूरा वीडियो देखिएगा, फिर समझ आएगा। बच्चा बंदर का हो, चाहे इंसान का हो, चाहे कुत्ता का हो,
सब खूबसूरत लगते हैं बचपन में। और देखिए अपनी मम्मी के साथ खेल रहा है। चलिए हम वीडियो ख़त्म करते हैं। आप लोग वीडियो ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।